आजकल हम देख रहे हैं कि हर किसी को खांसी की समस्या है, कफ की समस्या है, बुखार है और कभी-कभी कफ में ऐसा हो जाता है कि उससे आवाज़ नहीं आती है, उसके अंदर से आवाज़ नहीं आती है, बोलने में काफ़ी दिक्कत होती है। तो इस कफ को कैसे कम करें? क्या दवा के सहारे कम करें या आसन करें, प्राणायाम करें? क्या करें? कौन-सी तरीका अपनाएँ जिससे हमारे अंदर के जो कफ है बाहर आ जाए और हम अच्छे से बोल पाएँ? और इस खांसी को कैसे कम करें? सर्दी बार-बार आ जाती है, खांसी आ जाती है। बहुत लोगों को एलर्जी की समस्या है। आजकल कोरोना वायरस के चलते हर किसी को खांसी है और ऐसा देखा जाता है कि मतलब जितने भी लोग हैं उसमें ज़्यादातर लोगों को खांसी हो ही रही है। खांसी है, बुखार है, लोग बेचैन हो रहे हैं। तो कैसे इसको कम किया जाए? कैसे कफ को बाहर निकालें? वात पित्त कफ को कैसे बैलेंस करें? तो उसके लिए योग में एक क्रिया है षटकर्म में, जिसे कुंजल क्रिया कहते हैं। कुंजल क्रिया षटकर्म में एक है, जिसे अलग अलग प्रकार के धोती होता है। तो इसमें कुंजल क्रिया में क्या होता है कि हम 2 से 3 लीटर पानी गर्म की है। इसमें लगभग 2 लीटर पानी गर्म है और पानी में हमने सेंधा नमक मिलाया है, 1 चम्मच सेंधा नमक है और इसमें एक नींबू डाला है, नींबू का रस है एक। तो इसको क्या करेंगे, पूरे बैठकर पी जाएंगे, इसको पूरे पानी को पी जाएंगे और पीने के बाद हम इसको बाहर निकालेंगे। जो पानी हमने पिया है उसको बाहर निकालेंगे। तो गिलास जगह करके हम जितने पेट में आ सकता है, 5 गिलास, 6 गिलास, 7 गिलास, उतना पानी पिएंगे और फिर हम इसको बाहर निकालेंगे। तो क्या होगा कि जो हमने पानी पिया है वो पूरा बाहर आएगा, उसके साथ वात पित्त कफ आएगा। पानी जब बाहर आएगा तो फिर अगर जो भोजन पचा नहीं है वो भी बाहर आता है और भोजन अगर पच गया है तो फिर हल्का जो खट्टा पानी आता है, जो हम कभी कभी डकार लेते हैं तो खट्टा आता है, वो खट्टा पानी बाहर आता है। उसके बाद क्या होगा कि पीला पीला पानी बाहर आने लगेगा। तो ये पूरा आपका पेट साफ हो जाएगा। आप उसके साथ साथ क्या होगा कि नाकों की सफाई हो जाएगी, फिर आंखों से पानी आएगा, आंसू आएगा, तो आंखों की भी सफाई हो जाएगी। तो ऐसे हम देखेंगे कि हम अच्छा फील करेंगे, कफ बाहर आ जाएगा तो पूरा ये क्लीन हो जाएगा, तो हम अच्छे से बोल पाएंगे। फिर नाक भी क्लियर हो जाएगा तो श्वास ले पाएंगे अच्छे से, आँख भी क्लियर हो जाएगा। तो ये स्वस्थ लोगों के लिए सप्ताह में 1 दिन करना चाहिए, लेकिन जो काफ़ी बीमार हैं, काफ़ी कफ से पीड़ित हैं, उनको वो रेगुलर कर सकते हैं। आज किया फिर कल मॉर्निंग में किया। इसको करने के लिए क्या है कि सुबह सुबह हमें करनी चाहिए। सुबह पेट साफ करने के बाद या तो स्नान करके करना चाहिए या इसको करने के 2 घंटे बाद स्नान करना चाहिए। जैसे हम अभी कुंजल क्रिया करेंगे तो कुंजल क्रिया करने के 2 घंटे बाद हम स्नान करेंगे। कुंजल क्रिया करने के बाद हम थोड़े रिलैक्स करते हैं, आराम करते हैं, हल्का पंखा बंद कर देंगे और नीचे हम बेड पर आराम करेंगे। और उसके बाद हल्का ही खाना खाना चाहिए, गरिष्ठ भोजन नहीं करना चाहिए। जैसे हम खिचड़ी दलिया खा सकते हैं और ऐसे फल सलाद ले सकते हैं जो आसानी से पच जाए। तो आइए हम शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने पानी गर्म कर लिया है, इसमें नमक भी डाला है और नींबू भी डाला है और इसको मैं पानी पीऊँगा और पानी पी के पूरा उल्टी करूँगा, पूरा पानी को बाहर निकालूंगा। ठीक है। तो इसके साथ साथ मेरे अंदर अगर कफ होगा तो कफ भी बाहर आएगा। कफ, वात पित्त कफ तीनों को बैलेंस करता है ये क्रिया। ये स्वस्थ व्यक्ति को भी करना चाहिए सप्ताह में 1 बार। तो ऐसे मैं पानी पी रहा हूँ। पानी आराम से नहीं पीना है, पानी थोड़ा आराम से पिएंगे तो पचने लगेगा। तो मैं पूरा पानी थोड़े गटागट गटागट पीना है। इसे वमन क्रिया भी कहते हैं, कुंजल क्रिया, वमन क्रिया।
तो हमने पानी पी लिया है। अब खड़े होकर हल्का झुकना है, उस पानी को पूरा बाहर निकालना है। इस तरह से हम झुक जाएंगे और झुकने के बाद हम ये 3 उंगली या 2 उंगली को हम अंदर डालेंगे ऐसे और हिलाएंगे। इस तरह करने के बाद हम मुंह हाथ धो लेंगे और थोड़ी देर के लिए हम आराम करेंगे। इस तरह हम अपने कफ को, वात को, पित्त को बाहर करेंगे। अगर करने से पहले नहाए नहीं हैं तो हम इसको करने के 2 घंटे बाद नहाएंगे, क्योंकि अभी हमारा बॉडी का टेम्परेचर चेंज हो गया है। तो हम 2 घंटे बाद नहाएंगे और अभी हम रिलैक्स करेंगे, आराम करेंगे थोड़ी देर। उसके बाद लगभग 1 घंटे बाद हम कुछ खा सकते हैं, हल्का खाना खाना है। फिर हम काफ़ी अच्छा फील होता है करने के बाद, काफ़ी हल्का फील करेंगे। अब कोई इसके सर के लिए काफ़ी अच्छा है। अगर सर दर्द हो रहा है, माइग्रेन है या नाक बंद है या कफ ज़्यादा है, कफ के लिए तो काफ़ी अच्छा आसन है, काफ़ी अच्छा क्रिया है ये। तो हम करेंगे इसको। अगर कोई दिक्कत है तो हमसे बात कर सकते हैं। धन्यवाद।